अस्सलामुअलैकुम। तो आज हम आए हुए हैं शानदार शिनवारी रेस्टोरेंट पर और आज हम सीखेंगे कि मटन कढ़ाई कैसे बनाई जाती है। तो काइंडली सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। Mama, 22 kilo mutton lagi dah le. Lagi masuk dah tem. 6 kilo dah le, 6 dah le. 12, 10 kilo shada prot le. Dah puta orang ni kan? Puta orang ni. बस तीन दो मटन शिनवारी में कितना टाइम है? कहाँ उस्ताद? हाँ लगना भी लगे अरे किलोग्राम ये हो जाए 100 किलोग्राम भर से 12,000 रुपये हमारे